द्वितीय सत्रांत लिखित मूल्यांकन कसौटी बेहजार चौबीस धोर छो विषय हिंदी पेपर नल्यूशन जोश प्रश्न एक निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए दूर अज्ञान की हो अंधेरे तू हमें ज्ञान की रोशनी दे हर बुराई से बचते रहे हम जितने भी दे भली जिंदगी दे बैर होना किसी का किसी से भावना मन में बदले की होना तो तेनों जवाब से हे hey ईश्वर तू हमें ज्ञान का प्रकाश दे जिससे हमारे अज्ञान का अंधेरा दूर हो चाहे हम हर बुराई से बचते रहे तू हमें जितनी भी जिंदगी दे वह भलाई से भरी हो हमसे हम में से किसी की किसी से दुश्मनी ना हो और अगर कभी हो जाए तो हमारे मन में उसका बदला लेने की भावना पैदा ना हो बीचानों जवाब वैज्ञानिक आविष्कारों से सुविधाओं का क्रम शुरू हुआ इनसे लोगों के सुख भोग में वृद्धि हुई इनके कारण समय और शक्ति की भी बचत हुई जादू की तरह विकास हुआ नए नए साधन बनाए गए आज इन नए अनुसंधानों का जय जयकार हो रहा है हर तरफ जुल्म है बेबसी है अड़ू तीनों से आज हर तरफ अत्याचार हो रहा है लोग उन्हें रोकने में असमर्थ है हर आदमी डरा डरा दिखाई देता है पाप का बोझ बढ़ता ही जा रहा है पता नहीं धरती यह सब कैसे सहन कर रही है हे परमात्मा तू तो अपनी ममता के बल से धरती के इस बोझ को उठा ले जिससे तेरी बनाई हुई यह दुनिया नष्ट होने से बच जाए प्रश्न एक बी प्रश्नों के उत्तर लिखिए तेमा पेलो छे हमारा पा मन पावन कैसे बनेगा तो तेना जवाब से हमारा मन करुणा के जल से पावन बनेगा बिजु छ हम दुनिया में यश कैसे प्राप्त कर सकते हैं तो तेनों जवाब से हम दुनिया में यश पिछड़ेपन को छोड़कर समय के साथ आगे बढ़े तो प्राप्त कर सकते हैं त्रीज छ किन किन उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है तो तेनों जवाब से टेलीफोन मोबाइल फैक्स जैसे माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है प्रश्न बे ए सही वाक्यांश चुनकर वाक्य फिर से लिखिए नेपोलियन जब छोटा लड़का था तभी से वह से सत्यवादी था बीजू व्यापारी अली ख्वाजा के पास एक हज़ार तेमा से अ सोने की मोहरे इकट्ठी हो गए प्रश्न बे बी प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए पहलू से हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या लिखा हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है पीछे छे वाजिद के घर पकवान बनाते समय क्या हुआ तो जवाब वाजिद के घर पकवान बनाते समय जब वो तेल निकालने लगा तब घड़े से सिक्कों की आवाज़ आई जब सारा तेल दूसरे बर्तन में निकाल लिया तब उसे पता चला कि बर्तन में सोने की मोहरे हैं प्रश्न बे सी प्रश्न के उत्तर लिखिए आपको विज्ञान की कौन सी खोज सबसे अच्छी लगती है क्यों रीते जवाबी अः टेलिविजन लखेल टेलिविजन क्योंकि वह तरह तरह से अमरा मनोरंजन करता है रीते मोबाइल लखी फ्रिज जैसी गमे तमने जे सौ सारी लगी हुई लखी शक नेपोलियन ने लड़की से क्या कहा तो तेना जवाब से नेपोलियन ने लड़की से कहा बहन मेरे पास ये तीन ही सिक्के हैं तुम इन्हें ले लो प्रश्न त्रो निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए है सिर खुजलाना तो तेना अर्थ है सोचना अथवा समझ न पाना कि क्या किया जाए वाक्य बन से प्रश्न सुनकर लड़का सिर खुजलाने लगा બીજુ છે આયના બનાના તો આયના બનાના નું વર્સે બહુત ચમકદાર બનાના કેનો વાક્ય બનશે उसने जूतों पर ऐसी पॉलिश की कि उन्हें आईना बना दिया ત્રીજો છે રોપ ઝાડના પ્રભાવ દેખાના ਉਸ ગરીબ આદમી પર ક્યો રોપ ઝાડ રહે હો ચોથું છે नाक મે દમકના તો તેનો और बहुत परेशान करना अना वाक्य बन से वहाँ बंदरों ने लोगों की नाक में दम कर दिया था प्रश्न चार दिए गए चित्र के आधार पर आठ से दस वाक्य लिखिए तो मैं वाक्य लखेला है यह घर का चित्र है चित्र में लड़की कंप्यूटर चला रही है घर में टीवी कंप्यूटर टेलीफोन फ्रिज एसी जैसे उपकरण दिखाई दे रहे हैं दीवार पे घड़ी है लड़का फोन पे बात कर रहा है पंखा दिखाई दे रहा है वह बंद पड़ा है चित्र में खिलौने भी हैं नाइट लैंप भी है इसे अपनी तरह से भी वाक्य लिख सकते हैं प्रश्न पाँच चित्र के आधार पर कहानी लिखिए कहीं चित्र न आधारे कहानी आप प्रमाणित जंगल में एक तालाब था एक दिन एक चीटी तालाब के किनारे घूम रही थी उसी समय पानी की एक लहर आई चींटी लहर के साथ तालाब में बहने लगी तालाब के किनारे एक पेड़ था उस पर एक कबूतर बैठा हुआ था उसने चींटी को बहते हुए देखा उसने तुरंत वृक्ष से एक पत्ता तोड़ा और तालाब में डाला पत्ता चिट्टी के पास गिरा चिट्टी पत्ते पर चटकर तालाब के किनारे आ गई उसने कबूतर को धन्यवाद दिया एक दिन जंगल में एक शिकारी आया उसने पेड़ की डाल पर बैठे हुए कबूतर पर निशाना साधा चीटी ने यह देखा वह तुरंत शिकारी के पास पहुंची उसने शिकारी के पेड़ में काट लिया शिकारी दर्द से चीखा, उसकी चीख सुनकर कबूतर उड़ गया इस तरह चीटी ने कबूतर की जान बचाई सच है भलाई का बदला भलाई से चुकाना चाहिए प्रश्न छ दिए गए परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवाद करके लिखे अही फकरो आपेलो छे તેનું માતૃભાષામાં એટલે કે ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરશું તો તે અનુવાદ આ પ્રમાણે થશે ખલીફા એક દિવસ પોતાનો વેશ બદલીને શહેરમાં ફરી રહ્યા હતા ત્યારે તેમણે કેટલાક છોકરાઓને ન્યાયાલયની રમત રમતા જોયા તેઓ છુપાઈને તેમનો ખેલ જોવા લાગ્યા તેમને લાગ્યો કે જે છોકરો ન્યાયાધીશ બન્યો છે તે ખૂબ સમજ્યું છે તે જેવી રીતે ન્યાય કરી રહ્યો છે તે બિલકુલ યોગ્ય છે એટલે તેમણે તે છોકરાને પોતાની પાસે બોલાવ્યો અને તેનું નામ પૂછ્યું છોકરાએ કહ્યું મારું નામ હસન છે ખલીફાએ કહ્યું મેં તમારી રમત જોઈ છે તો ખૂબ સમજુ છે અહીં વધારાનું છે પણ આપણે ફકરામાં નામ પૂછ્યું ત્યાં સુધી જ આવશે ઇસલી ઉ લડકી કો અપને પાસ બોલાયા રોજકા નામ પૂછ્યા એટલે કે નામ પૂછ્યું ત્યાં સુધી આવશે પ્રશ્ન 7 નિમ્નલિખિત શબ્દો કાં લિંક પરિવર્તન કર કે ઉસકા વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે તો અહીં પહેલું છે દાદાજી તો તેનું લિંગ પરિવર્તન થશે દાદીજી તેનું વાક્ય બનશે મેરે દાદાજી યાત્રા પર ગઈ હૈ દાદીજીનું પણ એ જ રીતે બનાવી શકાય મેરી દાદીજી યાત્રા પર ગઈ હૈ બીજું છે લેખક તો તેનું લેખિકા લેખક કહાની લીખ રહે लेखिका कहानी लिख रही है लखी सक तीज मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है चौथों शेर नहीं तो शेर थसे। जंगल में शेर दहाड़ रहा है पंचमो अध्यापक तो अध्यापिका अध्यापक पढ़ा रहे है छठू लड़का तो तेन लड़की थे लड़का दुकान के पास खड़ा है लड़की दुकान के पास खड़ी है प्रश्न आठ दिए गए पत्र को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए तो अं पत्र वाँची और नीचेना जवाब आप पहला प्रश्न पत्र किस दिनांक को लिखा गया है तो तवाब आरो दस फरवरी दो हज़ार तेईस को लिखा गया बीजू पत्र में क्या संबोधन किया गया है तो जवाब आ सप्रेम नमस्कार शे पत्र किसने किसको लिखा है तो तेना जवाब से पत्र जोसेफ ने आसिफ को लिखा है पत्र कहाँ से लिखा गया है तो तेना जवाब से पत्र जामनगर से लिखा गया है पत्र में पता किस ओर लिखा गया है तो तेना जवाब से पत्र में पता बाई ओर लिखा गया है प्रश्न आठ बी गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए अद्यांश ने वाची અને નીચેના પ્રશ્નોના જવાબ આપશું તો પહેલો પ્રશ્ન છે કિસ્કે બિના યોગ્યતા વ્યર્થ હે તો તેનો જવાબ આવશે સાહસ કે બિના યોગ્યતા વ્યર્થ હે બીજો છે કાયર ઓર સાહસી મેં ક્યા ફરક હે તો તેનો જવાબ અહીં છે પકરામાયે પ્રમાણે કાયર હંમેશા سوچતે રહેતે હે ઓર બેઠે બેઠે સપના દેખતે રહેતે હે પર સાહસી વિજય હો જાતે હે ત્રીજો છે યહ દુનિયા કિન કે લિયે હે તો તેનો જવાબ હશે यह दुनिया सी लोगों के लिए है। चौथों रक्त का समानार्थी शब्द परिच्छेद में ढूंढकर लिखिए तो रक्त नही लहू थे प्रश्न नौ निम्नलिखित वाक्यों में से उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए तो ही एक थी चारे चार वाक्यों में विराम चिन्हों आई रीते करेला प्रमाण आश् प्रश्न दस निम्नलिखित कहावत का, का अर्थ स्पष्ट कीजिए तो तेमा पहलू छे झेसी करनी वैसी भरनी तो तेना जवाब से जो जैसा करता है उसे उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है बीजू है आसमान से गिरा खजूर में अटका तो तेनों जवाब से एक के बाद एक विपत्ति में फंसना त्रीजू तो से अकल बड़ी या भैंस तो तेनों जवाब से शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अकल बड़ी होती है ચોથું ઉલ્ટા ચોર કો ડાંટે તો તેને જવાબ આવશે અપરાધી દ્વારા નિર્દોષ નિર્દોષકો ધમકાના પાંચ મું જો ગરજતે હે વો બરસતે નહીં તો જેનો આવશે જો ડીંગ મારતે હે વે કામ નહીં કર શકતે પ્રશ્ન અગિયાર નિમ્નલિખિત વિષય પર નિબંધ લીખીએ તો અહીં મેરા પ્રિય ત્યોહાર છે તેનો નિબંધ આ પ્રમાણે આવશે भारत त्योहार की नगरी है भारत में विविध धर्म के विविध पक्ष के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं सभी के अलग अलग त्यौहार है होली दिवाली रक्षाबंधन हिंदुओं के महापर्व माने जाते हैं सभी त्यौहारों का अलग अलग महत्व है भारत एक पावन नगरी है जहाँ हर धर्म के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं और त्यौहार मनाते हैं वैसे तो भारत में हर त्यौहार मनोरंजन तथा नैतिक शिक्षा प्राप्त करने वाले होते हैं परंतु इन सभी में से मुझे दिवाली यह त्योहार बहुत प्रिय है दिवाली का त्यौहार कई दिनों के उत्सव का एक सामूहिक नाम है जिसकी शुरुआत धनतेरस से हो जाती है इस दिन गहने कीमती वस्तुएं खरीदने की परंपरा है इसके अग्ला, इसका अगला इसका अगला दिन नरक चतुर्दशी का होता है उसे छोटी दिवाली भी कहते हैं इस दिन दीपक जलाने की परंपरा होती है कार्तिक अमावस्या का दिन दिवाली उत्सव का मुख्य दिन होता है इस राति को शुभ मुहूर्त में पूजन के साथ माँ लक्ष्मी को प्रसन्न किया जाता है दीये जलाए जाते हैं तथा मिठाई खाए जाते हैं अगला दिन गोवर्धन पूजा का होता है इस अवसर पर गायों का पूजन किया जाता है इस पर्व का आखिरी दिन भाई बहन का त्यौहार भाईदेज होता है दिवाली मनाने की मूल कथा का संबंध भगवान श्री राम से जुड़ा है श्री राम जी जब राक्षस रावण का वध करके अयोध्या आए तो उनका स्वागत उत्सव की तरह दीपक जलाकर किया गया दिवाली में घर दफ्तर दुकान आदि की साफ सफाई रंग रोगन व सजावट होती है रोशनी का त्यौहार दिवाली झनझन जन जन के दिलों को उल्लास से भर देता है सभी लोग नई व रंग बिरंगी वेशभूषा में नजर आते हैं रंगोलियों से रंग आंगन सजे होते हैं दूर दूर के रिश्तेदार एक दूसरे को मिलने घर आते हैं एक दूसरे को तोहफे और मिठाइयाँ दी जाती है फूल जड़ी पटाखे फोड़े जाते हैं घर घर से मिठाइयों और पकवानों की सुगंध आती है दिवाली का त्यौहार सभी के जीवन को खुशी प्रदान करता है ये प्रवेश उत्सव लोगों के जीवन में आए अंधकार को मिटा कर उसे प्रकाशित कर देता है अज्ञान रूपी अंधकार मिटाकर ज्ञान रूपी प्रकाश जीवन में आता है लोग छोटे बड़े अमीर गरीब का भेद भूल आपस में मिलजुल कर यह त्यौहार मनाते हैं इसी कारण दिवाली मेरा प्रिय त्यौहार है बीजो है पुस्तक हमारी मित्र तेनों प्रमाण से पुस्तक हमारी सच्चे मित्र होती है पुस्तक हमारे जीवन में सच्चे मित्र की भूमिका निभाती है एक सच्चे मित्र का कार्य है कि वह अपने मित्र का मार्गदर्शन करे बुरे समय में उसका साथ दे उसे गलत मार्ग पर चलने से रोके उसका संगी साथी बने ताकि वह व्यक्ति अकेलापन महसूस ना कर सके पुस्तक इन सभी गुणों पर खरी उतरती है पुस्तक जीवन व्यक्ति के जीवन में संस्कारी बनने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है वे व्यक्ति का मार्गदर्शन करती है और अच्छे अच्छे पुस्तकों को पढ़कर व्यक्ति ज्ञान ग्रहण करता है और जीवन को जीने का तरीका सीखता है जब व्यक्ति किसी संकट की घड़ी में पड़ जाता है तो पुस्तकें उसके लिए एक मार्गदर्शक का कार्य करती है अकेलापन महसूस होने पर व्यक्ति पुस्तकों को माध्यम में अपने मन को बहलाता है इस तरह पुस्तक व्यक्ति के अकेलेपन का साथी बनती है उसका मित्र बनती है जिस तरह एक सच्चा मित्र व्यक्ति के जीवन में किसी भी तरह हानिकारक नहीं होता बल्कि लाभदायक होता है उसी तरह पुस्तक भी किसी व्यक्ति के जीवन में हानिकारक नहीं होती बल्कि लाभदायक ही होती है पुस्तक एक ज्ञान का भंडार होती है जिसने पुस्तकों को अपना सच्चा मित्र बना लिया उसने इस जगत के अनमोल ज्ञान भंडार को पाने के रास्ते पर कदम रख दिया पुस्तक ही है जो व्यक्ति के जीवन को सवारती है इसलिए पुस्तकें हमारी सच्ची मित्र हैं प्रश्न बार दी गई परिस्थिति के आधार पर चिट्ठी लिखे तो अं आपने किए हुए प्रवास का वर्णन करता हुआ पत्र अपने मित्र को लिखिए आ छह छे पोता एड्रेस लिखूँ तेलबादारी तिलक ही शायें कल ही मुझे तुम्हारा पत्र मिला तुम्हारी दीदी की सगाई की खबर पढ़कर बहुत खुशी हुई पिछले रविवार को हम कुछ मित्रों ने एक प्रवास का आयोजन किया था सुबह नौ बजे हम सब मित्र गेटवे ऑफ इंडिया पहुंच गए वहां एक मोटरबोट में बैठकर हम एलिफेंटा के लिए चल दिए ठंडी ठंडी हवा में लहरों ने हमारे तन मन को पुलकित कर दिया लगभग एक घंटे की जल यात्रा के बाद हम एलिफेंटा पहुँचे एलिफेंटा का वास्तविक नाम धारापुरी है हमने वहाँ की प्राचीन गुफाएं देखी कई गुफाओं में बुद्धि की प्रतिमाएं हैं बुद्ध की प्रतिमाएं हैं एक गुफा में ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति है जिसने हम सबका मन मोह लिया हमने वहाँ के एक होटल में खाना खाया कुछ समय हमने विश्राम करने और खेलने में बिताया शाम को पाँच बजे हम मुंबई लौट आए हमारा यह एक दिवसीय पर्यटन बहुत ही मजेदार रहा उसकी याद आज भी हमारे मन को प्रसन्न कर देती है अपने माता पिता से मेरा प्रणाम करना शिला दीदी को बधाई तुम्हारा मित्र